हाय फ्रेंड्स, तो इस चैनल पे जो कि मेरा सबसे पहला वीडियो जो कि फेस कैम वीडियो होने वाला है। तो मेरा नाम नीतीश कुमार है और हम एक ग्राफिक डिज़ाइनर हैं। इसके अलावा जो कि मेरा 2 और यूट्यूब चैनल है, उस पर भी जो कि वीडियो बनता है और इस पर जो कि अब जो कि रिएक्शन वीडियो आएगा। तो यहाँ पर जो कि हम लोग जो कि फ़नी वीडियो, कॉमेडी वीडियो और इस तरीक़े से जो भी नॉलेजेबल वीडियो है, ये सब वीडियो पे जो कि हम लोग रिएक्शन वीडियो बनाने वाले हैं। उसके अलावा जो भी वीडियो देखेंगे उसका जो भी ओपिनियन होगा वो जो कि ओपिनियन हम लोग रखेंगे। किसी भी तरीक़े का वीडियो हो सकता है। तो यहाँ से जो कि हम लोग सफ़र है जो कि शुरू करते हैं और सबसे पहला वीडियो जो कि आज हम लोग है जो कि कॉमेडी वीडियो देखने वाले हैं, जिसमें जो कि एनिमल से रिलेटिव है जो कि वीडियो है। तो हमको जो कि ये सब वीडियो जो कि देखने में काफ़ी मज़ा आता है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इसी से। तो अपना जो कि यहाँ पर जो कि हेडफोन लगा लिए हैं और यहाँ से जो कि हम लोग करते हैं स्टार्ट। वाह, अरे यार ये क्या था? ए तेरा के You're feisty. Meow. अरे ये कौन सा जानवर है? बस Cooter. No. I love you. है? ओ अरे वाह। Show me something you regret अरे getting and what you ये क्या turned किया? it into. अच्छा, ओ प्लांट। Don't know this kind of smell. What the? Like a baka. रियल है? अच्छा, अरे ओ इसको स्कूल में डाल देना चाहिए। टाइम से घंटे बजाएगा। You are so beautiful to me. Can't you see? And now all the birds are getting shot. अरे वाह, अरे तेरा के छलांग का मारेगा। अच्छा वहां पर एक है। ओ अरे सही में छलांग मार लिया। Ow! What you doing? हैं? अरे यार हैं? चलो दोनों मतलब I'm just gonna scooch in right here if you don't mind. वाह, मतलब क्या डॉग है? Contact you regarding your car's extended warranty. हैं? इसको क्या हुआ? चुप। Literally crying over my nails right now because they're so ugly. Oh my god, okay. This is what I wanted, okay? This is the pastels and this is what I got. अरे वो सेम था, केस कटने के बाद तो पता नहीं चल रहा था। I'm just gonna scooch in right here if you don't mind. अच्छा वो अलग जानवर है ना? We've been trying to contact you regarding your car's extended warranty. भाई उसका हाथ का नाखून कैसा था? पता नहीं कौन जानवर था, हमको नहीं पता। आप लोग जानते होंगे तो कमेंट करके बता सकते हैं। अच्छा इंतजार कर रहा है। ये भी सोचेगा क्या हो रहा है। Girl, don't do it. It's not worth it. I'm not gonna do it, girl. I was just thinking about it. I'm not gonna do it. ये क्या हो गया? शरीर में जाने नहीं है, अच्छा नहीं लग रहा, मगर मतलब बाल पर ही ये सब अच्छा लगता है। I did it. अरे तेरा ये है स्पीड, इसको बाथरूम पक्का लगल होगा। अरे अरे नहीं, भूख लगल था। अच्छा
हैं? मिठू कटोरे कटोरे हैं? What you doing? मिठू What you doing? हैं? What are you doing? अरे So bad. ये तो मुंह में डाल दिया। No, no, अरे यार ये क्या हुआ? ये क्या हुआ? खाने के चक्कर में No. लाई इसकी लंका लग गई। What if I just? No, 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 no. ट्राई करेंगे का? Well, no, no, no. अरे तेरा के तो ट्राई कर। All this comfy stuff. हैं? All this. Couches, canopies. हैं? The trash can. Shaka, I want to take a nap. ओ भाई ये क्या है? Let me take a nap. वाह Stop. His name is John अरे There's one thing you can expect ये पेंट किया हुआ कि डिजाइन है? from me, and that's the unexpected. Cause I'm an international superstar. तेरा Superstar! अरे Beep, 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 beep. वाह अरे Your dog a round of applause and watch their reaction. अरे ओ भाई मत कर मत मोबाइल गिरा दिया। Really press once if you know what a shark is. अरे Will Trump be going to jail? Press 3 times. 3 Sir, the fans want to know if you are Michael Jackson. Can you press once? पूरा क्लास किए हुए है। This my baby, हैं? and ain't nobody finna touch her. हैं? ओ भाई बेइज्जती मत करो। कुछ अच्छा नहीं हमको लगा वहां पे कुछ है। अरे Don't do it, Jerry! Don't do it, Jerry! No! Hey. Jerry! Through my grandma's ashes! अरे Get साला out of the बदतक। house! Tell me you have a Hispanic mom without telling me you have a Hispanic mom. Haciendo eso, cabrón. Aरे? Que anda asqueroso y no está tocando esta miércoles. Usted lo tocó, usted lo limpia, cabroncito. Puede ओ भाई lavarlos todos. अरे छोड़ दो छोड़ दो। Espérate, espérate, le faltan tus अच्छा pedacitos. जो गलती किया वो करेगा। सफाई Un pedacito, cabrón. नेक्स्ट टाइम से वो करने से पहले सोचेगा। Hey Milo, come here. Huh? I have something to tell you. So, the vet says you're overweight, can't believe which it. means you're going on a diet. ये क्या क्या कुत्ता ओ भाई तंग कर दिया हैं? अरे ये तो जुड़वा भाई है दोनों। अरे भाई ये? किसको क्या हुआ? हाँ? Went like. ओ भाई ओ भाई Do it again. Front flip. Guys, what is, dude? What the? Huh? What the? Dude, you're stuck. You're stuck. Dude, stop doing that.
ये क्या है? ये कौन सा जानवर है? हमको नहीं पता। आप लोग जानते होंगे तो कमेंट करके बता सकते हैं। It's so cute. Oh my god, it's so cute. Stop, boy. Not my eyes. Shirley, my eyes. I know you want to drink it. Lucky you drink that. You drink that, and do not. Don't drink it. Why do you want to drink water that every time I have fresh भाई water? पीने दो। Why? You have water. You have your own. Lucky. Ow! This is my water. गुस्सा आ जा रहा है। That's my water. हैं? Don't drink it. Just bruh. वाह, It's my water. इससे पता चलता है कि कितना भी आप जानवर को मतलब यदि कर ले, जब वो अपने आप पे आ जाएगा तो हार्म करेगा ही करेगा। So what? तो आप उसको कितना भी आप उसको देख सकते हैं कि इतना अच्छा पोसा हुआ बिल्ली जब कर सकता है तो कोई भी कर सकता है। तो ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, और वीडियो को जो कि लाइक कर दीजिएगा, और जो भी नए लोग आए हुए तो चैनल को जो कि सब्सक्राइब कर लेगा, क्योंकि इसी तरीके का वीडियो जो कि आगे भी है जो कि हम लोग लाते रहेंगे। और ये भी आप सजेस्ट कर सकते हैं कि नेक्स्ट वीडियो जो कि किस टॉपिक पर लाएँ या कौन सा वीडियो पर जो कि हम लोग रिएक्ट करें। ठीक है, तो चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जो कि मिलते हैं आपके साथ।